हम आपको दुनिया के 3 सबसे छोटे डॉग की प्रजातियों से मिलाएंगे। नंबर 1 पोमेरियन। ये काफी मशहूर डॉग की प्रजाति है जो देखने में काफी मासूम और खूबसूरत होती है। इनका वजन काफी कम होता है जिसके कारण काफी अट्रैक्टिव लगते हैं। नंबर 2 चिहुआहुआ। इनका वजन काफी कम होता है जिसके कारण इनको सबसे छोटे डॉग होने का खिताब हासिल है। इनकी एक प्रजाति के शरीर पे काफी छोटे छोटे बाल होते हैं, वहीं इनकी दूसरी प्रजाति के शरीर पे काफी लंबे लंबे बाल होते हैं जिससे देखने में और भी ज्यादा खूबसूरत लगते हैं। नंबर 3 योर्कशायर टेरियर। इनका शरीर काफी छोटा होता है पर इनके शरीर पे काफी लंबे लंबे बाल होते हैं जिसके कारण इनको पूरी दुनिया में जाना जाता है। ये देखने में भी काफी खूबसूरत होते हैं और इनका बिहेवियर अपने मालिक के साथ काफी अच्छा होता है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।